रात दोष। इस चिलचिलाती गर्मी में बार बार प्यास लगना ये स्वाभाविक है। पर दोस्तों, आपको ये मालूम नहीं होगा कि यदि आप घर के छतों पर मिट्टी के घड़े में यदि आप पानी रखते हैं, उस पानी से किसी भी तरह का पंछी आकर छत में आकर बैठता है और वो पानी पीता है, आपको ये मालूम नहीं होगा। केवल वो पंछी पानी पीने से, वो खुद तृप्त होने से विधाता हमारे खुश होते हैं। जो ब्रह्मांड में बैठे हुए हैं वो आपका ऐसा 7 ग्रह को ऐसी उड़नछू कर देंगे। केवल आप ये दिल से पूछें कि अच्छे काम करते हैं तो कहते हैं ना कि मन ही दर्पण कहलाता है।